students, today I'm going to start with the topic non-corporation movement in countryside. Yesterday you have done non-corporation movement in towns. Now today we will do movement in countryside, movement in tribal areas and movement in plantation areas. ये तीनों करने के बाद non-corporation movement कब complete होना है? Is it clear? तो listen carefully. मैंने बोला था 4 questions. How people participated in this movement. 4 questions can be framed from this topic. Movement in towns, movement in countryside, movement in tribal areas, movement in plantation areas. पेपर में कोई भी एक पूछ देते हैं. Is it clear? And one more questions इसमें से कितने ही बन जाने हैं. Now next, movement in countryside. So here, countryside, first of all, countryside means village areas. For the people of countryside, Swaraj mean to get freedom from Talukdars. Talukdars collected revenue from the people, from the peasants. And peasants were unable to pay the revenue, but Talukdar forced them to pay revenue. So that's why peasants wanted to get freedom from the Talukdars. Here the movement was led by Baba Ram Chandar Sanyasi. Now who was the leader of this movement in countryside? Baba Ram Chandar Sanyasi. And he was indentured laborer. क्या होता था इंडेंचर लेबरर फोर्स करके लोगों को बाहर ले जाते थे बाय टेलिंग देम रॉन्ग मेथड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट सब कुछ गलत बता के एजेंट्स लोगों को बाहर लेके जाते थे और वहां जाके उन्हें कोई राइट्स नहीं मिलते थे उनकी लाइफ मिजरेबल हो जाती थी वहां पे तो कुछ लोग फॉरेस्ट की तरफ भाग गए एंड कुछ को गवर्नमेंट ने पकड़ लिया तो ये होते थे इंडेंचर्ड लेबर laborers and Baba Ramchandar Sanyasi was indentured laborer. ठीक है तो Baba Ramchandar Sanyasi led the movement in countryside. अब from the Congress, Pandit Nehru visited Awadh and set up Odh Kisan Sabha, which Odh Kisan Sabha was set up by Pandit Jawahar Lal. One more question can be asked. Odh Kisan Sabha. Odh Kisan सभा सेटअप बाय किसने सेटअप की ओध किसान सभा पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड बाबा रामचंद्र सन्यासी दोनों ने ये ओध किसान सभा सेटअप की थी वन मार्क क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड हू सेटअप ओध किसान सभा पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड बाबा रामचंद्र सन्यासी बट हियर पीपल टर्नड वायलेंट यहाँ पे लोग वायलेंट हो गए कंट्री साइड के एंड दे अटैक द हाउसेज ऑफ तालुकदार So that's why Congress stopped giving its cooperation. Now you can note down some points. For the movement in countryside, here you can write, for the people of countryside, Swaraj mean to get freedom from Talukdars. They had no fight with British. Talukdars collected revenue from the peasants. When peasants were not in condition to pay revenue to the Talukdars, they were forced and that's why they wanted to get freedom. Here, the movement was led by Baba Ramchandar Sanyasi. He was earlier indentured laborer. And from the Congress, Pandit Jawaharlal Nehru visited Awadh and set up Odh Kisan Sabha. Pandit Jawaharlal Nehru visited Awadh. And set up Odh Kisan Sabha with Baba Ramchandar Sanyasi. But here people turned violent and they attacked the houses of Talukdars. So that's why as Mahatma Gandhi was against violence, so that's why movement yahan pe bhi slow down ho gayi because people turned violent here. And Congress stopped giving its cooperation, जो कि पहले उन्होंने कॉपरेट किया था सेट अप ओध किसान सभा विद बाबा रामचंद्र सन्यासी नो कांग्रेस स्टॉप्ड गिविंग इट्स कॉपरेशन क्योंकि लोग वॉयलेंट हो गए एंड दे अटैक द हाउसेज ऑफ तालुकदार सो दिस इज अबाउट द मूवमेंट इन कंट्री साइड नेक्स्ट इज मूवमेंट इन ट्राइबल एरियाज इफ इज देयर इज एनी प्रॉब्लम इन द टॉपिक मूवमेंट इन कंट्री साइड प्लीज आस्क शुड आई रिपीट इट टेल मी शुड आई रिपीट इट Okay, then there is, I think, no problem. Now next is movement in tribal areas.
तो मूवमेंट फॉर द पीपल ऑफ ट्राइबल एरिया, स्वराज मीन टू कलेक्ट फॉरेस्ट प्रोड्यूस. देखो इतना सा कॉज लेके आए थे, ये फ्रीडम नहीं मांग रहे थे ब्रिटिश से, दे ओनली डिमांडेड टू कलेक्ट फॉरेस्ट प्रोड्यूस. नाइन्थ में चैप्टर पढ़ा है फॉरेस्ट, आपने पढ़ा होगा, इन फॉरेस्ट ड्वेलर्स वर नॉट अलाउड टू कलेक्ट फॉरेस्ट प्रोड्यूस जब ब्रिटिश का रूल आया था. तो पीपल ऑफ ट्राइबल एरियाज दे वांटेड टू कलेक्ट फॉर देम, स्वराज मीन टू कलेक्ट फॉरेस्ट प्रोड्यूस, फॉरेस्ट प्रोड्यूस कलेक्ट करना चाहते थे. इन द गुडेन हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश दिस मूवमेंट वॉज लेड बाय अल्लूरी सीताराम राजू. इन द गुडेन हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश, अब आपको पहले इधर आपने पढ़ा अवध, यहाँ पे आप कर रहे हो इन द गुडेन हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश. आंध्र प्रदेश याद रखनी है स्टेट. इन द गुडेन, जी यू डी ई एम, गुडेन हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश मूवमेंट वॉज लेड बाय अल्लूरी सीताराम राजू. नेम याद रखना है लीडर का, अल्लूरी सीताराम राजू, अल्लूरी सीताराम, ये एक ही बंदे का नाम है, कहीं और ना आए दो दो बना दो, अल्लूरी सीताराम राजू. नाउ लिसन अगेन, इन द गुडेन हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश मूवमेंट वॉज लेड बाय अल्लूरी सीताराम राजू. ही वॉज मैन विद स्ट्रेंज क्वालिटीज. स्ट्रेंज क्वालिटीज क्या थी उसमें, आप He called himself incarnation of God, and he said that he could survive even bullet shot. ऐसा पर्सन था लूरी. Listen again. For the people of tribal area, Swaraj mean to collect forest produce. They had no fight with British. They wanted to collect only. They didn't want freedom. They only wanted to collect forest produce. But इतना सा cause लेके ये लोग आए थे. And here. The movement was led by Alluri Sitaram Raju. He was man with strange qualities. He called himself in the incarnation of God. Wo kehta hota tha, main Bhagwan ka avatar hoon. And he said that he could survive even bullet shot. Agar kisi ko goli lag jaye to wo usko zinda kar sakta hai. Goli lagne se agar kisi ko death ho jaye to वो उसे जिंदा कर सकता है. ही कुड सर्वाइव इवन बुलेट शॉट. ऐसा मैन था अल्लूरी. ही वॉज फॉलोअर ऑफ महात्मा गांधी. ही लाइक्ड महात्मा गांधी. ही इनकरेज पीपल टू वेयर खादी, बट ही डिडंट लाइक द मेथड ऑफ नॉन वायलेंस फॉलोड बाय महात्मा गांधी. अल्लूरी बिलीव्ड इन वायलेंस. ट्राइबल लोग थे, अल्लूरी बिलीव्ड इन वायलेंस. Listen again, for the people of tribal area, Swaraj mean to collect forest produce. Here, movement was led by Alluri Sitaram Raju. He was man with strange qualities. He called himself incarnation of God. He said that he could survive even bullet shot. Alluri was the follower of Mahatma Gandhi. He liked Mahatma Gandhi, but He didn't like the method of non-violence followed by Mahatma Gandhi because he believed in violence. Alluri encouraged the people to wear khadi. He promoted khadi, encouraged people to wear khadi. And here, Alluri turned violent. In tribal areas, Alluri turned violent. And he attacked the police station. He turned violent. And attacked the police station and set it on fire. He was captured by the British and he was executed in 1924. Aapne kal padha tha, movement was called back by Mahatma Gandhi in 1922. Alluri was executed in 1924. Means jab ye movement call back hui thi, to Alluri was in jail. So Alluri was captured by British and he was executed by the British in 1924. Alluri ko execute kar diya British ne 1924. So this is about the movement in tribal areas. If there is any problem, please tell me. Movement in countryside, Baba Ramchandra Sanyasi was the leader. Movement in tribal areas, Alluri Sitaram Raju was the leader. Theek hai?
और यहाँ पे आ गया ओध किसान सभा कंट्री साइड में आपने लर्न करना है। नेक्स्ट इज मूवमेंट इन प्लांटेशन एरियाज। यस जसलीन, आई हैव अनम्यूटेड यू जसलीन, यस बी क्विक। मैम वो जो आपने ही एनकरेज पीपल टू वेयर खादी के बाद पॉइंट्स बताए वो एक बार फिर से। ओके आई एम गोइंग टू रिपीट इट। अलूरी एनकरेज द पीपल टू वेयर खादी, इट मींस ही प्रमोटेड खादी ना। इनकरेज पीपल टू वेयर खादी, नो नीड टू राइट, मैंने वैसे बोला इनकरेज पीपल टू वेयर खादी। ओके एंड ही अटैक्ड द पुलिस स्टेशन बिकॉज ही बिलीव्ड इन वायलेंस, सो ही अटैक्ड द पुलिस स्टेशन, सेट इट ऑन फायर एंड ड्यू टू दिस ही वॉज कैप्चर्ड बाय द ब्रिटिश एंड ही वॉज एग्जीक्यूटेड इन 1924 में अलूरी को ब्रिटिश ने एग्जीक्यूट कर दिया। In 1924, Aluri was executed. So this is about the movement in tribal areas. Next is movement in plantation areas. Okay? For the people of plantation areas, Swaraj mean. अब plantation areas के लोगों के लिए Swaraj का meaning क्या था? For the people of plantation areas, Swaraj mean to move freely in plantation areas. In ninth, you have read in chapter. I think in enclosure movement, you have read about plantation areas, how people were enclosed there, they were not allowed to meet their family members, their working and living conditions were very poor in plantation areas, they were not allowed to go back their homes, they were not allowed to move freely in plantation areas. Ye sab aap ninth mein aapne padha hoga, movement in plantation areas mein aap bataoge. For the people of plantation area, Swaraj mean to move freely in plantation area. देखो इतना सा cause लेके आए to move freely in plantation area as they were not allowed, they were enclosed in the plantation areas. They demanded that they should given right to move freely in plantation areas. In 1859, अभी ये पुरानी बात है, पहले की बात है। In 1859, British passed an act, Inland Emigration Act, which act? Inland Emigration Act. According to this act, in 1859, British passed an act, Inland Emigration Act. According to this act, Indians were not allowed. People were not allowed to move freely in plantation areas. They were enclosed there. According to the act, they were not allowed. But now they demanded that they should given right to move freely in plantation areas. And during the days of non-cooperation movement, rumor spread in plantation areas that ab rumor kya kaun si wali spread hui. Rumors spread in plantation areas that Gandhi Raj is coming. Gandhi Raj aa raha hai and everyone would get land in his village. Listen again, for the people of plantation areas, Swaraj mean to move freely in plantation areas. And as they were enclosed there, they were not allowed to meet their family members. They were not allowed to go back their homes. Ye aap sab likh doge. Fair. According to the Inland Emigration Act that was passed in 1859, one more question can be asked. People were not allowed to move freely in plantation areas. And in those days, during the period of non-cooperation days, rumors spread in countryside. Ek rumor spread ho gayi thi countryside mein, in plantation areas. Rumors spread in plantation areas that Gandhi Raj is coming. And everyone would get land in his village. अब आप अपने आप सोचो ऐसी रूमर स्प्रेड होएगी कि गांधी राज आ रहा है एंड एवरी वन वुड गेट लैंड इन हिज विलेज। अपने आप सोचो तो लोग क्या चाहेंगे, यू नो पीपल वॉन्टेड टू गो बैक देअर होम। अब ये लोग अपने घरों में जाना चाहते थे बिकॉज एक रूमर स्प्रेड हुई थी गांधी राज इज कमिंग एंड एवरी वन वुड गेट लैंड इन हिज विलेज। इनको तो घर जाएंगे, घर जाके हमें क्या मिल जाएगी, लैंड। They wanted to go back their home, but they were not allowed by the British. Whenever they tried, they were killed or tortured by the British, captured by the British,
दे वर नॉट अलाउड टू गो बैक देयर होम, इन्हें घर जाने की परमिशन नहीं थी. सो दिस इज अबाउट मूवमेंट इन डिफरेंट एरियाज, मूवमेंट इन टाउन्स, मूवमेंट इन कंट्री साइड, मूवमेंट इन ट्राइबल एरियाज, मूवमेंट इन प्लांटेशन एरियाज. एंड यू हैव डन द टॉपिक विड्रॉल ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. मैंने ये पहले ही करवा दिया था, विड्रॉल ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1922, Feb 1922 यू हैव डन. इट मीन्स टॉपिक नॉन कोऑपरेशन नाउ कम्प्लीटेड. राइट नोट ऑन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, राइट द प्रोग्राम्स ऑफ द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. देखो मैं कितने क्वेश्चन बोलती हूँ, आप हर क्वेश्चन कर सकते हो आप. नेक्स्ट, वाई दिस मूवमेंट वॉज कॉल्ड बैक बाई महात्मा गांधी. नेक्स्ट, हाउ पीपल ऑफ टाउन्स वर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट बट आफ्टर फ्यू मंथ्स दिस मूवमेंट स्लोड डाउन. नेक्स्ट, हाउ मूवमेंट स्प्रेड इन कंट्री साइड. वट वॉज द रोल ऑफ अल्लूरी सीताराम राजू इन दिस मूवमेंट. हाउ मूवमेंट स्प्रेड इन प्लांटेशन एरियाज. ये कोई भी क्वेश्चन आए यू कैन डू, आप कर सकते हो आप. अगर कोई प्रॉब्लम है यू कैन डिस्कस. प्लीज टेल मी इफ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, तो यू कैन आस्क. अब आपको ईयर लर्न रखना है 1922. दिस मूवमेंट वॉज कॉल्ड बैक बाय महात्मा गांधी इन 1922. ठीक है, अब 1922 की ही आगे बात करते हैं. 1922 में और क्या क्या हुआ. इन 1922 दिस मूवमेंट वॉज कॉल्ड बैक बाय महात्मा गांधी. एंड In 1922, Swaraj Party was formed. Which party? Swaraj Party was formed. किसने बनाई? सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू. लर्न इट, इसको याद रखें. ठीक है, इन आपका हेडिंग बनेगा स्वराज पार्टी. स्वराज पार्टी, अब इसमें आपने बताना है. फर्स्ट ऑफ ऑल तो स्वराज का मीनिंग सबको पता होना चाहिए. स्वराज मीन स्व, हिंदी का वर्ड है अपना, राज रूल, अपना राज मीन्स सेल्फ रूल. स्वराज मीन सेल्फ रूल. हमेशा याद रखना है, बच्चे इंडिपेंडेंस लिखते हैं गलत. स्वराज मीन सेल्फ रूल, हिंदी का वर्ड है, दिमाग से सोचो. स्व राज सेल्फ रूल, स्वराज मीन सेल्फ रूल. ठीक है, पहले तो ये ब्रैकेट में लिख दो स्वराज के साथ. अब स्वराज पार्टी, इन 1922 स्वराज पार्टी वॉज फॉर्म्ड बाय सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू. मोतीलाल नेहरू पता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के फादर. इन 1922 स्वराज पार्टी वॉज फॉर्म बाय, किसने बनाई? सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू. वन मार्क क्वेश्चन, इन विच ईयर 1922, व्हाट डू मीन बाय स्वराज. ये सारे वन मार्क क्वेश्चन है. व्हाट डू मीन बाय स्वराज, इन विच ईयर स्वराज पार्टी वॉज फॉर्म, हु फॉर्म स्वराज पार्टी, वाई दिस पार्टी वॉज फॉर्म, ये सारे क्वेश्चन है. ठीक है, इन 1922 स्वराज पार्टी वॉज फॉर्म, इट वॉज फॉर्म बाय सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू. अब वाई, क्यों बनाई, मैं उसका रीजन बताती हूँ. सम ऑफ द कांग्रेस लीडर्स नाउ वर फेड अप विद द मूवमेंट्स ऑफ महात्मा गांधी. नाउ दे वांटेड टू टेक पार्ट इन इलेक्शंस. अब कांग्रेस लीडर्स जो थे ना, सम ऑफ द कांग्रेस लीडर्स, दे वर फेड अप, फेड अप हो चुके थे विद द मूवमेंट्स ऑफ महात्मा गांधी. सत्याग्रह मूवमेंट के बारे में आपको पता ही है, ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हुई थी. नॉन कोऑपरेशन भी आपने देख ही लिया क्या हुआ. So some of the Congress leaders, they were fed up with the movements of Mahatma Gandhi. Now, they wanted to take part in elections. They were on the view that by taking part in elections, they would come in power and forced British to introduce reforms. Unko tha ki hum apne aap power mein aayenge and force karenge British ko ke wo reforms kare. Listen again. Swaraj Party was formed in 1922. It was formed by C.R. Das and Motilal Nehru. Why? अब क्यों? आपने लिखना नहीं है why, मैं वैसे बता रही हूँ. लिखो, सिंपल टॉपिक लिखो. Some of the Congress leaders were fed up with the movements of Mahatma Gandhi. Now, they wanted to take part in elections. They were on the view that by taking part in elections, they would come in power and
फोर्स्ड ब्रिटिश टू इंट्रोड्यूस रिफॉर्म्स इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. उनको था कि गांधी जी की मूवमेंट से जो काम नहीं हो रहे वो हम खुद इलेक्शंस में पार्ट लेंगे, पावर में आएंगे और ब्रिटिश को फोर्स करके रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करवा लेंगे. दैट्स व्हाई दे फॉर्मड स्वराज पार्टी. बट स्टिल सम यंग लीडर्स, अभी भी कुछ यंग लीडर्स लाइक पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस, दे वर विद महात्मा गांधी. मीन्स फादर गांधी जी के साथ नहीं है, ठीक है, वो अलग हो गए, बट बेटा पंडित जवाहरलाल नेहरू ही वाज इन द फेवर ऑफ महात्मा गांधी. बट आप लिखोगे बट स्टिल सम यंग लीडर्स लाइक पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस, दे वर स्टिल इन द फेवर ऑफ महात्मा गांधी. वो गांधी जी की फेवर में ही थे, ठीक है. सो दिस इज अबाउट स्वराज पार्टी. लिसन अगेन, स्वराज पार्टी वाज फॉर्मड इन 1922 बाय सीआर दास एंड मोतीलाल नेहरू. Some of the Congress leaders now fed up with the movements of Mahatma Gandhi and now they wanted to take part in elections. They were on the view that by taking sara points mein likhna hai bachche paragraph nahi likhne. They were on the view that by taking part in elections they would force British to introduce some, they would come in power and force British to introduce some reforms in Indian administration. But still young leaders abhi maine naam bole hain, पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस, दे वर स्टिल विद महात्मा गांधी. सो दिस इज अबाउट स्वराज पार्टी. स्वराज मीन सेल्फ रूल. आई थिंक नो प्रॉब्लम इन दिस टॉपिक. स्वराज पार्टी 3 मार्क्स का पेपर में आ जाए, 1-1 मार्क के क्वेश्चंस आ जाए, यू कैन डू ना. इज देयर इज एनी प्रॉब्लम देन यू कैन आस्क. इज देयर इज एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग मूवमेंट इन डिफरेंट एरियाज, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट इन डिफरेंट एरियाज और स्वराज पार्टी, no problem. The next topic is, next तो आपको बहुत easy है because कितनी आप movies में भी देख चुके हो ये वाला, और school की stage पे भी ये कितनी बार play हो चुका है इस पे. और ये है Simon Commission. Simon Commission से related school में भी play हो चुका है और movies में भी आप देख चुके हो, ठीक है. Simon Commission, तो इसको फ्रेम करना आपको कहीं से लर्न नहीं करना, यू कैन डू इट योरसेल्फ. मैं सिर्फ हेल्प कर देती हूँ. साइमन कमीशन वाज फॉर्मड इन 1927 इन इंग्लैंड. 1927 में ये कमीशन इंग्लैंड में बना था बाय टोरी गवर्नमेंट. आपको ये याद है, ठीक है. साइमन कमीशन वाज फॉर्मड इन 1927 in England by Tory government under Sir John Simon. किसके अंडर बना? Sir John, J-O-H-N, under Sir John Simon. Simon Commission was formed in 1927 by Tory government. Tory government के अंडर बना था in England under, किसके अंडर बना? Sir John Simon. Sir John Simon. It was formed. अब ये क्यों बना? It was formed. Next point में लिख दो कि it was formed to make some changes or introduce some reforms in Indian administration. ये commission क्यों बना था? To make some changes or introduce some reforms in Indian administration. 1919 में जब British गए थे ना after First World War, उन्होंने इंडियंस से प्रॉमिस किया था कि वो कुछ ही इयर्स में ना रिफॉर्म्स लेके आएंगे इंडिया की एडमिनिस्ट्रेशन में, रिफॉर्म्स करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस करेंगे. तो वो जाके अब आ रहे थे इतने सालों बाद. साइमन कमीशन वाज फॉर्मड इन, कब बना? 1927 अंडर बाय टोरी गवर्नमेंट अंडर सर जॉन साइमन. इट वाज फॉर्मड टू मेक सम चेंजेस और टू इंट्रोड्यूस सम रिफॉर्म्स इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. This commission had, अब इसमें 7 members थे. This commission had 7 members and they all were British. 7 members की committee थी and they all were British. सारे ही British थे. And this was not tolerated by Indians. अब Indians को ये बात digest नहीं हो रही थी कि सारे ही British. This commission had 7 members and they all were British. No Indian member in this commission. So this was not tolerated by Indian leaders. So that's why
कांग्रेस डिसाइडेड टू बायकॉट दिस कमीशन, उन्होंने कहा हम इस कमीशन का ना बायकॉट करेंगे, जब भी इंडिया में आएगा इसका बायकॉट करेंगे. कांग्रेस डिसाइडेड टू बायकॉट दिस कमीशन. अब ये कमीशन लाहौर पहुंचा ऑन 30th October 1928. दिस कमीशन रीच्ड लाहौर 30th October 1928 को ये कमीशन लाहौर पहुंचा. आपको बताइए लाहौर इंडिया का ही पार्ट था, अभी पार्टीशन थोड़ा हुई है. On 30th October 1928, this commission reached Lahore. And अब यहाँ पे here people under the leadership of लाला लाजपत राय boycotted this commission. लोगों ने लाला लाजपत राय की लीडरशिप में इस कमीशन का बाइकॉट किया. दे ग्रीटेड इट विद ब्लैक फ्लैग्स, काले झंडों के साथ इस कमीशन का स्वागत किया गया. एंड विद द स्लोगन्स साइमन गो बैक. अपने आप सोचो, पीपल अंडर द लीडरशिप ऑफ लाला लाजपत राय बाइकॉटेड दिस कमीशन, उन्होंने इसका बाइकॉट किया. दे ग्रीटेड इट विद ब्लैक फ्लैग्स एंड विद द स्लोगन, कौन से स्लोगन उन्होंने लगाए, साइमन गो बैक. अब ब्रिटिश डिड लाठी चार्ज ऑन द पीपल, ब्रिटिश ने लाठी चार्ज किया. लाला लाजपत राय वॉज बिटरली बीटन बाय ब्रिटिश एंड ड्यू टू इंजरीज ही वॉज हॉस्पिटलाइज एंड आफ्टर फ्यू डेज उनकी डेथ हो गई थी लाला लाजपत राय की. He died after few days. तो पहले इतना ही याद रखो, साइमन कमीशन वॉज फॉर्म्ड इन 1927 बाय टोरी गवर्नमेंट इन इंग्लैंड अंडर सर जॉन साइमन. दिस कमीशन हैड 7 मेंबर्स, दे ऑल वर ब्रिटिश. दिस कमीशन वॉज फॉर्म्ड टू मेक सम चेंजेस इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन एंड दिस कमीशन रीच लाहौर ऑन 30th October 1928. एज कांग्रेस डिसाइडेड टू बायकॉट दिस कमीशन, सो हियर under the leadership of Lala Lajpat Rai, people boycotted this commission. British did with the slogan Simon go back and they greeted it with black flags. And British did lathi charge. Lala Lajpat Rai was bitterly beaten with lathis and due to injuries he was hospitalized and died after a few days. 17 November ko unki jab death hui na, to British ne pata kya bola, ke heart attack se hui hai. ये नहीं बोला कि लाठियों से हुई है, क्योंकि ब्रिटिश एक बार तो डर गए थे कि एक नेशनलिस्ट लीडर की डेथ हो गई. तो अब इंडिया में तब व्हेन साइमन कमीशन केम टू इंडिया द देन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वाज लॉर्ड इरविन. हु वाज द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया व्हेन साइमन कमीशन रीच टू इंडिया? लॉर्ड इरविन वाज द देन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया. अभी मैं आज इसके आगे नहीं करवाऊंगी, इतना ही इनफ है. मैं अभी इसके आगे थोड़ा सा स्टोरी बता देती हूँ. तो लाला लाजपत राय की डेथ हुई, ब्रिटिश डर गए एक बार तो कि एक नेशनलिस्ट लीडर की डेथ हुई है. तो ब्रिटिश ने बाद में कहा कि हार्ट अटैक से हुई है. द देन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वाज लॉर्ड इरविन. लॉर्ड इरविन वाज द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया व्हेन साइमन कमीशन केम टू इंडिया. अब इरविन ने चलाकी की, उसने क्या किया, he declared dominion status for India, 50% rule for India, and साथ में उसने कहा कि second round table conference declare कर दी. he declared second round table conference and dominion status for India. dominion status 50% rule. तो चलो ये लॉर्ड इरविन वाला जो है ना, हम कल करेंगे इसको, ठीक है.